गुड आफ्टरनून एवरीवन। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। ओके सो हाउ आर यू नाउ? फाइन सर। ओके सो लेट एवरीवन जॉइन हियर। वी विल वेट फॉर टू मोर मिनट्स आफ्टर दैट वी विल स्टार्ट। लंच हो गया सबका? यस सर। मेरा भी नहीं हुआ है, मैं थोड़ी देर बाद जाऊंगा। मेरा भी सर। ऑडियो इज क्लियर ना? My audio is clear, video is clear, everything. Yes, yes, sir. Let me join through mobile also, otherwise I want to see. वीडियो बना रहे हैं Okay, we will start. चलो अब डिस्कशन बंद करो। वी विल स्टार्ट नाउ। आई एम शेयरिंग माई
स्क्रीन। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वेलकम यू ऑल एवरीवन हियर इन दिस क्लास। द पर्पस ऑफ दिस क्लास इज एक्चुअली इट्स अनऑफिशियल क्लास, इट्स माय ओन यू कैन से इनिशिएटिव दैट आई वांटेड टू बेसिकली डिस्कस अबाउट मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग फॉर गेट पर्पस। ओके, सो एज मेनी ऑफ यू हैव आस्क्ड अबाउट दिस दैट सर जनरली मैन्युफैक्चरिंग इज लिटिल वास्ट, so how to prepare for GATE purpose, so that's why I am doing this class. So if anybody is not interested or he thinks that okay, not required, there is no problem, you can leave. There is, this is not an official class. Okay, so this is so you can leave, there is no problem yet. Okay, so you can see the group name I have written is GATE Medium Batch 1. Let me go to PPT. So what is GATE Medium? Actually it is an initiative. I have named it as GATE Medium. Basically what is GATE Medium? So are you able to hear my voice? Yes, sir. Yes, sir. Clear, no? Yes, sir. Okay. Yes, sir. So, you know, it happens that it happened with me also, and many students also, it happens that when they come in this engineering, let's say in first year, then they have this confusion always that actually, they haven't come that, oh, they wanted to do engineering. Many of us, yeah, some of us really, we come for, you know, due to our passion for engineering, but many of us don't come because we wanted to come. Just we have landed here somehow. So that's why the thing is that always we are, we don't have any goal that time, like, you know, when we start our engineering courses in first year, second year, whatever. So we don't have that time, a clear cut goal that what I want to do. And in that case, what happens that we generally waste our precious this 4 years of time, because this 4 years is the, like, you know, it's the preparation time for the future coming, you know, professional life. So that we are not able to use this time properly, or you can say efficiently, because of this lack of goal. And what we do after, as soon as we come in final year, then we think that, okay, ab to kuch karna hoga. So we go for, any other examinations, like, you know, bank or SSC or something like that. So is anybody, like, you know, everybody is going for GATE preparation. So we go for GATE preparation. We join any coaching center, or, you know, if they are, like, if some company is there, which is coming 10,000, 12,000, 15,000, they are offering. So we just join it. There also we don't have that, you know, any clear-cut idea that what I am going to do in future. So this actually dissatisfaction with our 4 years of engineering, and even after this, that lots of dissatisfaction is there, that ये खराब है, कॉलेज अच्छा नहीं है, टीचर्स अच्छे नहीं है, और सो मेनी थिंग्स आर देयर. सो वी जस्ट गो ऑन कंप्लेनिंग एंड वी एंड अप 4 साल होने के बाद भी वी नॉट एट ऑन ए सब्सटेंशियल ग्राउंड, वी आर नॉट ऑन ए गुड ग्राउंड. सो दिस इज वन प्रॉब्लम.
which we face, many of us. It's not about you, it's about every, like, you know, maximum BTech engineering students, those who are doing BTech, this is the problem they are facing. And I think in 2013, one article came that around 96% of engineers of this country, India, are not employable. Means you cannot give employment to them because they lack the basic fundamental engineering concept. So this is the situation. So this dissatisfaction, you know, sometimes leads to many, you know, many kind of, you can say, mental issues also to some of the people. Like, and due to that, they take some, like, some steps which leads to, like, you know, suicide and all sorts of things. So, after all, what happens that, you know, whole life, this is like a struggle only because, you know, after 4 years, they start thinking that what I have to do in my life. So in 4 years, they don't have any idea that what they're. So that what we have done is I have tried to, you know, I have an initiative which I have made is known as Gate Media. So actually it's going to, it's an initiative to transform a student's mindset towards whole engineering education system. So that's a small initiative. Let's see where it goes. So what is the purpose of this is actually from the very beginning of engineering career, we need to fix a goal. We need to fix a goal that what we want to do. Okay. So generally what happens that, okay, we have certain vague idea about the goal that, okay, I want to do this, but we don't know how to approach this. So what I have done, I have made it a little simplified, that what make gate as a goal, and then it will become the medium to enter into any field. And that's why this gate medium has been started. So like if you are preparing for gate, then you have chance to go in any field. Like, first of all, if you are preparing for GATE from the very beginning of your second year also, then obviously you need not to worry about any campus or interviews on campus, off campus. Then obviously if you are doing well in GATE, because you know 2 years or 3 years is sufficient, more than sufficient for preparation of GATE. If you have done good preparation, you will be entering into IITs for M.Tech. And you know, you will see that there is no one, you know, like 99.99% of students who have done M.Tech from IIT or IISc Bangalore is like all are placed somewhere at good places. They are not sitting idle that, okay, ab kya kare? Life mein kuch, they don't have like that kind of situation right after that, that ab kya kare, bas 2 saal, ek bar gate nikala, 2 saal M.Tech kara, uske baad they are completely clear where they want to go. Uske baad agar aap M.Tech nahi karna chahte, then you have certain option like EAC. To agar aap gate ka preparation karte ho, to EAC ke liye bhi ja sakte ho. Right now the situation of job scenario is very, very bad right now. We are seeing in the news also. But this will not remain like this, you know, for long. It will improve or it will degrade also. There may be anything can happen. But we don't need to worry right now. We can go on doing our job at the same time. Like whatever is happening in political background, we need not to worry. If whatever steps we need to take, we will take. But the point is, agar job ka vacancy aata hai, are you ready for it? Are you ready for it? Any vacancy aata hai, to kya aap ready ho?
अगर नहीं रेडी हो तो टू होम यू विल बी ब्लेमिंग. सो दैट इज द पॉइंट. सो दैट्स वाई वी नीड टू बी रेडी फॉर एनी काइंड ऑफ इंटरव्यूज, एनी काइंड ऑफ एग्जामिनेशन, वेदर इट इज ESE, वेदर इट इज PSUs. और अगर कोई जाना चाहते हैं आप, लेट सपोज यू वॉन्ट टू गो फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज इन UPSC और स्टेट लेवल PSEs, सो यू कैन ऑल्सो गो वेयर यू कैन कीप मैकेनिकल इंजीनियरिंग एज योर ऑप्शनल सब्जेक्ट. और पता है आपको, मैं पिछले साल का रिजल्ट देख रहा था, मैं उसको दिखाऊंगा भी इन फर्दर क्लासेस, कि जो मैकेनिकल या फिर मैथमेटिक्स लेकर के जो क्लास, लाइक इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स लेकर के एज एन ऑप्शनल सब्जेक्ट, इफ दे आर गिविंग दिस UPSC एग्जामिनेशंस और स्टेट लेवल एग्जामिनेशंस, सो दे हैव डन मच बेटर, लाइक दे हैव गॉट मच बेटर मार्क्स इन ऑप्शनल सब्जेक्ट देन एनी अदर सब्जेक्ट. लाइक इफ समबडी इज गिविंग विथ हिस्ट्री, देन लाइक वन हु हैज गिवन विथ मैथमेटिक्स, ही इज गेटिंग मच मच बेटर मार्क्स देन द हिस्ट्री वन. तो इसलिए ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है कि हाँ आप अगर गेट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो सब बाकी चीजें छूट जाएंगे, दैट इज नॉट द केस. अब उसके बाद तो और भी एग्जामिनेशन, लाइक SSC JEE है, आपका रेलवे JEE है, मेनी वैकेंसीज आर देयर वेयर यू विल असिस्टेंट इंजीनियर वैकेंसीज कम्स. ओके, सो यू कैन गो फॉर दिस टाइप ऑफ जॉब्स. हाँ, अब जिनका इंजीनियरिंग फील्ड है ही नहीं, देयर इज नो लाइक those who want to go for GRE or CAT or something, there is no problem, they can go in that way. But point is, एक goal होना चाहिए. अगर जिनका इस तरह का goal है कि नहीं मुझे technical field में रहना है, engineering field में रहना है, okay, तो make GATE as a goal, कि मुझे GATE 4 साल pass होते होते निकाल लेना है अच्छे rank से, या फिर मतलब गेट के थ्रू अगर हम गेट का प्रिपरेशन करते हैं तो और भी बाकी एग्जाम्स हमारे निकल जाएंगे. सो दैट शुड बी द गोल, और उसके अनुसार से काम करना. अब हम अब ये सिनेरियो नहीं रहा है कि आप कॉलेज में आ गए तो आपको जॉब लग जाए, वेदर इट इज IIT और NIT और एनीवेयर, यू हैव टू प्रूव देयर ऑल्सो योर सेल्फ. अगर आप नहीं प्रूव करोगे तो, अगर कोई IIT का स्टूडेंट है उसको भी ये जो कोई भी प्राइवेट कॉलेज के स्टूडेंट्स, दे कैन डिफीट देम, यू नो. सो दैट इज द पॉइंट. अब वो सिनेरियो नहीं रहा, सो दैट्स व्हाई अब वो नहीं कि 4 साल आराम से करेंगे, देखेंगे जब फाइनल ईयर में जाएंगे तब समझे सोचेंगे कि क्या करना है. इट्स नॉट द सिनेरियो राइट नाउ. जॉब सिनेरियो हैज चेंज्ड, द डिमांड ऑफ द मार्केट हैज चेंज्ड, सो वी नीड टू इम्प्रूव आवर सेल्फ. और अगर अभी हमारा इंजीनियरिंग बेस ही नहीं है, जो हमारा जो मेन कोर चीज है लाइक मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इफ वी डोंट हैव बेसिक नॉलेज, एंड गेट इज एक्चुअली ए बेसिक नॉलेज, गेट एग्जामिनेशन इज कम्प्लीटली ए बेसिक नॉलेज, इट टेस्ट्स योर बेसिक नॉलेज, दैट्स ऑल. इट डज नॉट आस्क फॉर यू नो टू मच नॉलेज अबाउट योर सब्जेक्ट्स. सो इफ यू डोंट हैव दैट नॉलेज ऑल्सो, एंड अब उसमें आपको ऐड करना होगा आपका कुछ स्किल्स. जैसे मैंने बताया था कि यू कैन गो फॉर एनी अदर सॉफ्टवेयर्स, यू कैन लर्न सम सॉफ्टवेयर्स, सॉफ्ट स्किल्स, एंड यू कैन गो फॉर सम प्रोग्रामिंग, यू कैन लर्न सम प्रोग्रामिंग एंड ऑल. सो ये सब चीज़ें आप उसमें ऐड करोगे, देन यू विल बिकम ए समथिंग हु कैन बी एम्प्लॉयड, लाइक यू नो दे पीपल, और पीपल विल थिंक ऑफ taking you as their, like you know, they want to pay you because you have now something which you can offer. अभी आप क्या offer कर सकते हो अगर आपको market में, what you can offer अगर ये basic knowledge नहीं है. I'm not talking about the students who are well they have done, you know, well in 4 years. I'm talking about you know maximum 90% of students of engineering, they have this kind of situation. They are not clear, they don't have basic knowledge, so this is the situation. तो हम, हाँ, दूसरा चीज जिसका फायदा ये होगा, अगर आप गेट का
प्रिपरेशन करते हो, बाय द टाइम यू आर रेडी, बाय द टाइम यू पास फ्रॉम दिस कॉलेज यू आर रेडी विद कि हमारे पास गेट का रैंक है एंड नहीं मैं कुछ जानता हूँ, आई नो समथिंग, सो दैट गिव्स अस सेल्फ कॉन्फिडेंस. आप कहीं भी जाओगे, इवन कंपनी में कहीं भी जाओगे, यू कैन डायरेक्टली चैलेंज कि आई नो. ओके, तो ये जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है, सेल्फ कॉन्फिडेंस दैट इज ए बिग थिंग. अभी आपको कहीं भी खड़ा करे कि यू स्पीक, यू विल बी, यू नो मेनी ऑफ अस विल बी स्टक कि अब बोलना क्या है, मुझे तो कुछ आता नहीं. ओके, सो दिस काइंड ऑफ सिचुएशन शुड नॉट कम, एंड आफ्टर ऑल सेल्फ रेस्पेक्ट. सो दिस इज द पॉइंट विच आई वॉन्टेड टू मेंशन दैट that's why I have started this gate medium actually this is an initiative. So let's see the gate scenario. So you can see here the number of candidates every year it was increasing, and after 2017 this has decreased, but again 2021 it is going to increase. Because now these third year students also will participate. So obviously, you see 2013, 9,84,000 students participated in GATE examination. And that time, I think third year were also allowed. So again, it is going to be 10 lakhs, around 10 lakhs the students will be participating. So it now the competition has increased little bit. Don't worry about that. This is all. Okay. Next. This is the pass percentage. This is the pass percentage of a student. Who has appeared in the GATE examination. So you can see the scenario only whether it is 9,84,000 or whether it is 6 lakh, the percentage is not varying much. So there is nothing to worry about that. Okay, what will happen? The competition will be very high. It's not going to be. It will be same because many of the students have this, you know, they are not prepared. They just fill the form. There is nothing to worry. But one thing you see, IIT Bombay 2013 it has conducted, and this time also IIT Bombay is going to conduct GATE examination, and you can see the minimum pass percentages of IIT Bombay. Okay, there is no problem in it. डरने की बात नहीं है. Cut off marks and top marks and all marks weightage, ये सब हम लोग बाद में discuss कर लेंगे. हम लोग सीधे स्ट्रेटजी पे आते हैं कि प्रिपरेशन कैसे करना है. तो देखिए, एवरीबॉडी इज हैविंग हिज ओन स्ट्रेटजीज. मेनी ऑफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर गेट ऑलरेडी, यू हैव स्ट्रेटजीज. ओके, देयर इज नथिंग टू नॉट टू चेंज एक्चुअली. दोज हु हैव स्ट्रेटजीज, डोंट वरी, गो ऑन विद दैट. लिटिल बिट इम्प्रोवाइजेशन यू कैन डू बिकॉज यू नो the time is very very less and the syllabus is very huge. I think last 2 days back actually I saw one video also from MedEasy, yeah, that on this point what is the name, do you know the name of MedEasy founder, anyone? Yes sir. Okay. What's the name? I forgot. Okay, no. Yes. Mr. B. Singh. So, sir has told that actually he has given a big, you can go and you can see the video, but no problem. I will just discuss little bit points that syllabus is very, very huge. If you want to see the syllabus, I'll show you here. I have written all the topics.
here is the part one, applied mechanics and design, and you can just go on seeing the topics. Okay, and after that part two will start from here. Where is that? Part two, fluid mechanics and thermal sciences. So you know, total you see page 17 page syllabus is there. So it's a huge syllabus, and it's only mechanical. I have not included mathematics and aptitude. So it's a very huge, but don't worry, what I have done is actually it is not required to prepare complete syllabus. If you have some time, then you can go for it, but if you don't have time, then still you can do good by doing this type of thing. What you have to do is you just go to फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे मैंने टॉपिक्स बनाए हैं तो वो टॉपिक्स बनाने हैं आपको, सारे टॉपिक्स लिखने हैं. व्हाट आर द टॉपिक्स विच आर इन द गेट सिलेबस. ओके, आफ्टर दैट गो टू प्रीवियस ईयर बुक. आई हैव मेड इजी बुक, दिस वन गेट लास्ट ईयर. सो फ्रॉम दिस बुक और एनी अदर, इफ यू हैव एनी अदर बुक ऑल्सो, और इफ यू हैव गेट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, just go there and find out the questions. Okay, like from which topic this question is. Let's suppose if you just go to casting. Yeah, this is metal casting, question number 2.1. So what I have done, I have also made it. See, here I have written, this is Google Sheet. So here I have written all the topics in this left column, column A. And in every, like I have written the number of questions, like 16 number question is asked from pattern, 89th number question is asked from pattern. Similarly, pattern allowances, these many questions has been asked. And like that, I have written all the questions. In which year, or you can say even you can write your the year, like 2012 2013. So now you can see by writing this, it is clear that not all topics are needed to study. Okay, what we can do is we can see there are some topics, like here you can see this one, cooling and solidification. So here many questions are asked, and you see recent years 99 100 94 92, total questions in metal casting in this book is 105. So out of 105, you can see the recent years is solidification time, the question on solidification time, matlab casting ko solidify hone mein, agar aapne us ek bar pour kar diya metal ko cavity ke andar, अब उसको छोड़ दिया वो सॉलिडिफाई होगा, तो उसको सॉलिडिफिकेशन में कितना समय लगेगा, इस पे हमेशा ये हमेशा न्यूमेरिकल पूछता है. एवरी ईयर यू कैन सी फ्रॉम हियर. सिमिलरली पोरिंग टाइम, आप देखो यहाँ पे पोरिंग टाइम, पोरिंग मेटल जो है उसको पोर करने में कैविटी के अंदर कितना समय, ये भी रिसेंट में ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं, लाइक रेगुलर इंटरवल पर पूछे गए हैं. गेटिंग सिस्टम से भी कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं. नाउ यू विल बी सी कास्टिंग मेथड्स, एक्चुअली ये पहले पूछे जा रहे थे, अभी थोड़ा कम हो गया है. यू कैन सी आफ्टर 63 नंबर ऑफ क्वेश्चन इट्स नॉट बीन आस्क्ड. नाउ यू कैन सी हेयर कास्टिंग डिफेक्ट्स, यहाँ से भी रेगुलरली 85 86 100, these are the questions which has been asked, like casting defects se question aate hain. To ab aap dekh rahe ho ki generally casting se ek ya do ya teen questions aa sakte hain. Ab teen question mein ek solidification time se pakka aayega, phir pouring time se aa sakta hai, gating system se question aa sakta hai, simple sa question 101. Let's see what is the question 101. Question is, in a casting process, a vertical channel through which molten metal flows downward from pouring basin to runner for reaching the mold cavity. 2019 का question है,
कि उस चैनल को क्या बोलते हैं जो वर्टिकल होता है और जिससे मेटल जो है ऊपर से नीचे फ्लो करता है, उसको क्या बोलते हैं? स्क्रू बोलते हैं। तो दिस इज द क्वेश्चन, मतलब इस तरह का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है ग्रेटिंग सिस्टम से। बहुत सिंपल क्वेश्चन, एक्चुअली दीज आर बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ यू नो मैकेनिकल इंजीनियरिंग। तो ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यू कैन अंडरस्टैंड कि अगर हम कुछ पोर्शन को अभी कवर करें तो ऑलमोस्ट हम कास्टिंग कवर कर लिया, मतलब 3 या 4 टॉपिक्स को अगर हम कवर कर लें तो कास्टिंग कवर हो गया। तो इसी के आधार पर मैंने क्या करा है, देखो मैंने क्या किया है कि आप पूरे सिलेबस को, मैकेनिकल इंजीनियरिंग सिलेबस को, सबको टॉपिक वाइज लिखना है और गेट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सेग्रीगेट कर देना है। अब क्या करना है, जो जो क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं और रिसेंट ईयर्स में पूछे गए हैं उनका, उनको एक ग्रुप बनाना है, दैट इज पार्ट वन, दैट इज टॉपिक विच विल गिव यू 50 मार्क्स। और ये ज़्यादा टॉपिक्स नहीं होते हैं, बहुत कम टॉपिक जो है अगर आप कवर करोगे तो 50 मार्क्स आसानी से आ जाए। पूरा सिलेबस कवर करने का जरूरत है ही नहीं, टाइम हो गया। फिर आप पार्ट टू में जाओगे तो अब वैसे टॉपिक्स हैं जो थोड़ा सा कम इम्पॉर्टेंट है, बट अगर आप उसको कवर करो तो आप 70 क्रॉस कर सकते हो आसानी से। तो वो ये एक्चुअली ना ये मुश्किल से आपको 10 दिन में कवर हो जाएगा, 10 डेज मैक्सिमम अगर ये सारे टॉपिक्स आप देखोगे। और ये ऑलरेडी आपने करा है, एक्चुअली जनरली हम लोग भी जब पढ़ाते हैं तो हमको पता होता है कि कौन से टॉपिक्स जो है गेट में ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो उन टॉपिक पे हम लोग ज़्यादा क्वेश्चंस करवाते हैं। तो एक्चुअली वो टॉपिक्स हमने करा है, उनको देखा है, और इवन इन लैब ऑल्सो दोज थिंग्स आर कवर्ड। तो वो चीज़ें आपको पता है, तो आपको क्या करना है उस पर क्वेश्चंस लगाने हैं प्रीवियस ईयर। एक बार आपने कर लिया तो 50 मार्क्स आपके, उसके बाद 30 मार्क्स ऑल्सो मे बी 10 डेज ये लगेगा, नहीं ये ज़्यादा लगेगा, थोड़ा हो सकता है ज़्यादा लगे, 15 डेज और 20 डेज ऑल्सो इट मे टेक। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ बिकॉज ये जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर्स है उनके लिए नहीं है, ये फाइनल ईयर्स वालों के लिए। एंड जो लास्ट में है, जो बाकी के टॉपिक्स बचेंगे जहाँ से 20% मार्क्स आएंगे, तो उनको आप आराम से पढ़ते रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं, बिकॉज ऑलरेडी यू हैव कवर्ड 80%। एंड इफ यू आर गिविंग यू नो टेस्ट सीरीज एंड ऑल, सो दिस 20 मार्क्स ऑल्सो विल बी कवर्ड, बट यू हैव टू रीड बुक्स फॉर दिस 20 मार्क्स टू क्रैक। रीड बुक्स, जो टेक्स्ट बुक्स होते हैं वो पढ़ना हो, ठीक है। तो ये आपको हो सकता है 30 डेज लगे, तो टोटल अराउंड अगर आप देखो तो 50 to 60 डेज इज सफिशियंट फॉर गेट प्रिपरेशन, अगर इस तरह से करते हो तो। हाँ, अब इसमें ऐसा हो सकता है किसी को 10 दिन के जगह 15 दिन लग सकता है, देयर इज नो प्रॉब्लम, लेकिन अगर आप वो फर्स्ट पार्ट कंप्लीट करते हो तो 50 मार्क्स आपके हो गए। नाउ यू नीड नॉट टू वरी अबाउट दैट 50 मार्क्स, यू विल बी गेटिंग अराउंड 50 मार्क्स। एंड आफ्टर दैट इफ यू हैव सम सफिशिएंट टाइम, ऑलरेडी सेप्टेम्बर, अक्टूबर, नवम्बर, दिसंबर, जनवरी, 5 मंथ्स आर लेफ्ट, तो आप देखो कि कैसे कर सकते हो। दोज हू आर इंटरेस्टेड, दोज हू वांट टू डू दिस, आपको फटाफट करना होगा। मैंने किया है, अभी कास्टिंग का करा है, मैं जैसे जैसे आगे बढ़ूंगा तो मैं सबको सेग्रीगेट करता जाऊंगा। एंड आई विल बी ऑल्सो कवरिंग इन दिस क्लासेस लाइक दैट ओनली, द फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल कवर द 50 मार्क्स टॉपिक्स, देन आई विल बी गोइंग फॉर 30 मार्क्स, एंड देन आई विल बी गोइंग फॉर 20 मार्क्स। सो वॉट आई वॉन्टेड टू यू नो कवर कम्प्लीट सिलेबस, लाइक 50 मार्क्स कितना, मतलब 10 दिन के अंदर मैं चाह रहा था कि कवर कर लूँ 50 मार्क्स लाइक फ्रॉम ऑल द सिलेबस, मतलब आप वो, मैं अगर वो पढ़ा दूंगा तो आफ्टर दैट यू विल बी गेटिंग 50 मार्क्स। तो देखता हूँ कैसा होता है, मतलब 1-2 क्लास के बाद मैं सारा डिटेल्ड यू नो करिकुलम और ये सब कुछ दे दूंगा। अभी आई कैन नॉट हैव एन आइडिया दैट कि हाउ यू विल बी रिस्पॉन्डिंग टू दिस एनीवे। सो लेकिन आप अपने जो जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हो तो यू जस्ट पे अटेंशन ऑन दिस पॉइंट, जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है वो नहीं छूटना चाहिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट थिंग। आप जब पढ़ते हो तो आप शुरू से स्टार्ट करते हो कास्टिंग का डिफिनीशन और एडवांटेज ऑफ कास्टिंग, लिमिटेशन ऑफ कास्टिंग, और उसके बाद एप्लीकेशन ऑफ कास्टिंग, हो गया सर आज तो बहुत पढ़ लिया, हो गया।
अब उसके बाद जहां से क्वेश्चन आ रहा है वहां पे आपने पहुंचा ही नहीं, आप सोचे कि बहुत पढ़ लिया इतना तो काफी, तो ऐसा नहीं चलेगा। आपको पता होना चाहिए कि कहाँ से क्वेश्चन आता है, वो टॉपिक एकदम डायरेक्टली वहां पे पहुंचना है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग, उसके बाद जस्ट गो टू दैट टॉपिक्स, कंप्लीट दैट टॉपिक्स, सॉल्व प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एंड लाइक दैट विद इन 10 days यू विल बी एबल टू गेट 50 marks। ओके, तो हम आगे बढ़ते हैं फटाफट। ओके, वेट ए मिनट, थोड़ा सा हम चलते हैं। सिलेबस कैसा सेग्रीगेशन है मैकेनिकल इंजीनियरिंग का, तो आप देखो जब आप गेट का सिलेबस देखोगे तो वहाँ पे सेक्शन में बांटा हुआ है, सेक्शन 1, सेक्शन 2, सेक्शन 3, सेक्शन 4। सो सेक्शन 1 में एक्चुअली इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स को रखा गया है, आप गेट सिलेबस देखना हो उसमें। और इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बेसिकली 13 मार्क्स का आता है, 13 मार्क्स का आपको इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स आएगा। सेक्शन टू में जो रखा गया है उसका नाम रखा गया है अप्लाइड मैकेनिक्स एंड डिजाइन। यहाँ पे इस सेक्शन से एक्चुअली ये 13, मैंने सेक्शन 0 नया बनाया है, उसको कहते हैं जनरल एप्टीट्यूड, उसको अलग ही रखा गया है, तो मैंने जस्ट उसको नाम दे दिया सेक्शन 0। यहाँ से आपको 50 मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो ये दोनों मिला करके हो गया आपके 28 मार्क्स एंड रेस्ट इज 72 मार्क्स। अब पता है गेट कितना ज़्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो करता है अपने पैटर्न को, 72 मार्क्स का बाकी मैकेनिकल इंजीनियरिंग होगा और 3 सेक्शन। उसने क्या करा है, 24 24 24 फ्रॉम ईच सेक्शन दे आस्क 24 मार्क्स, अप्लाइड मैकेनिक्स एंड डिजाइन दे आस्क 24 मार्क्स, फ्लूइड मैकेनिक्स एंड थर्मल साइंसेस दे आस्क 24 मार्क्स, फ्रॉम सेक्शन 4 दैट इज मटेरियल्स मैन्युफैक्चरिंग एंड इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, यहाँ से भी वो 24 मार्क्स पूछते हैं, तो टोटल हो गया 100। एक दो मार्क्स इधर उधर होगा बट जनरली मतलब यही पैटर्न फॉलो। अप्लाइड मैकेनिक्स में कौन कौन सा सब्जेक्ट है आप देखो, तो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, मैंने ये मार्क्स नहीं डाले हैं इसमें, मैकेनिक्स ऑफ मटेरियल्स जो कि स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है, थ्योरी ऑफ मशीन्स, वाइब्रेशंस, मशीन डिजाइन, तो ये 5 टॉपिक से आपके 24 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए। अब ये सारे 5 टॉपिक्स में से आपको टॉपिक्स, वो टॉपिक्स उठाना है जहाँ से 50 मार्क्स मतलब सॉरी इसका 50% मतलब 12 मार्क्स आसानी से मिल जाए विद इन यू नो शॉर्ट टाइम, आप जस्ट वो कवर करो और 12 मार्क्स ऑफ योर इट्स योर्स। सिमिलरली इफ यू गो टू फ्लूइड मैकेनिक्स एंड थर्मल साइंसेस, तो आप यहाँ से भी यहाँ पे फ्लूइड मैकेनिक्स आता है, फ्लूइड मैकेनिक्स, हीट ट्रांसफर, थर्मोडाइनमिक्स, उसके बाद एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस करके लिखा हुआ है गेट सिलेबस में, आप जाकर देखोगे तो एप्लीकेशंस में आता क्या है, फ्लूइड मशीन्स, पंप है और ये है क्या था मोटर, सॉरी पंप एंड टरबाइन एप्लीकेशंस में आता है, और फिर थर्मोडाइनमिक्स का एप्लीकेशंस में आ गया आपको पावर प्लांट, रेफ्रिजरेशन, एयर कंडीशनिंग, तो ये सब मिला करके, तो ये 4 टॉपिक्स हैं जो 24 मार्क्स के पूछे जाते हैं। नाउ यू कम टू मटेरियल्स मैन्युफैक्चरिंग एंड इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, इसको 3 कैटेगरी में बांटा गया है, इंजीनियरिंग मटेरियल्स, आप इसको मटेरियल साइंस भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते बट एक्चुअली दिस इज द फंडामेंटल सब्जेक्ट इंजीनियरिंग मटेरियल्स, तो ये जरूरी होता है बिकॉज यहाँ से इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ESE के एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं और बाकी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, लेकिन गेट में ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे नहीं जाते। लेकिन मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग, यहाँ से 18 to 24 मार्क्स 20 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसमें आपको टॉपिक्स जो आता है वो है कास्टिंग, फॉर्मिंग, ज्वाइनिंग प्रोसेस, जिसको हम लोगों ने प्राइमरी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के नाम से पढ़ा था 3rd 4th सेमेस्टर, उसके बाद मशीनिंग एंड मशीन टूल लास्ट सेमेस्टर में पढ़ा, मेट्रोलॉजी एंड इंस्पेक्शन एंड कंप्यूटर इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग, इसमें आपको ये जो तो ये 4 टॉपिक्स हैं
फिर हम इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में जाएंगे। यहाँ पे 4 से 5 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि अभी आप लोग 7th सेमेस्टर में पढ़ रहे हैं, ऑपरेशंस रिसर्च। मैं भी कुछ क्लासेस ले लूँगा, हो सकता है, मेरा भी रूटीन में है तो मैं देखता हूँ। तो यहाँ से 4 से 5 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए। तो इस तरह से ये आपका सेक्शन है। तो आप देख रहे हो कि दिस मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग ये सबसे ज़्यादा वेटेज रखता है 18 to 20 मार्क्स। तो और बहुत आसान है एक्चुअली, इसमें समझने का कुछ है नहीं, बहुत सिंपल वे में अगर आप स्टोरी की तरह इसको पढ़ते जाओगे बस क्वेश्चन बनता जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है इसमें बड़ा सा डेरिवेशन ऐसा कुछ नहीं, और वैसा पूछता भी नहीं। बहुत सिंपल सा क्या पूछता है, आपको फार्मूला पूछेगा, वो फार्मूला अगर जानते हैं तो उसमें आप वैल्यू पुट करो और आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, तो हमारा ये स्ट्रेटजी कैसा रहेगा, तो मैं क्या करूँगा आफ्टर एवरी वीडियो, कल से हमारा वीडियो स्टार्ट हो जाएगा, तो मैं देखता हूँ अगर मैं रिकॉर्ड कर पाया वो वीडियो तो ठीक है, अदरवाइज आई विल बी डूइंग लाइव ओनली। इसमें क्या करेंगे, आफ्टर द वीडियो, आफ्टर द क्लास ओवर, देन व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू गो फॉर यू नो वन क्विज। वो क्विज ऐसा रहेगा कि जो जो आपने पढ़ा है वो सारे पॉइंट्स आपसे पूछे जाएंगे, सारे के सारे पॉइंट्स, मतलब एक गूगल सीट दिया जाएगा, उसमें क्वेश्चंस रहेंगे, आपको उसके सामने आंसर्स लिखने हैं, एक एक वर्ड का आंसर, ठीक है। तो कैसे करना है आप भी अपना बना सकते हो ये, एक्चुअली दिस इज ओनली फॉर रिवीजन पर्पस। वॉच द वीडियो फॉर 10 मिनट्स, ज़्यादा देर का वीडियो नहीं देखना है, लेट सपोज अगर 1 घंटे का है तो आप 10-10 मिनट में बांट लो, 10 मिनट का वीडियो देखना है। आफ्टर दैट व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू जॉट डाउन द क्वेश्चंस इन 1 or 2 words वाइल वॉचिंग द वीडियो। मतलब आप देख रहे हो वीडियो चल रहा है तो क्या होता है, जनरली हमें पॉज करके लिखना पड़ता है, नोट्स लिखना पड़ता है, ये एक प्रॉब्लम है। या फिर हम क्या करते हैं, बेड पे लेट जाते हैं, वीडियो चालू हो गया, अभी भी बहुत सारे लोग लेटे होंगे, तो होता क्या है कि हम क्या करते हैं, हम लेट जाते हैं और देखते रहते हैं घंटों घंटों वीडियो, पता चला कि हम तो बहुत सीख लिए लेकिन रिवीजन के समय कुछ याद ही नहीं। तो अभी का सिचुएशन ऐसा है, तो घर पे इस तरह का दिक्कत होने से हम रिवाइज नहीं कर पाते, या फिर लगता है कि आप पता नहीं 1 घंटे का तो वीडियो देखा, अब उसका नोट्स बनाना पड़ेगा, फिर रिवीजन करना पड़ेगा, इट्स अ वेरी टीडियस जॉब, तो हम छोड़ देते हैं, वीडियो देख लिया हो गया काम, बट ऐसा करना नहीं है। 10 मिनट का ही वीडियो देखना है, उसके बाद तुरंत आपको क्या करना है कि नहीं सॉरी, वाइल वॉचिंग वीडियो डोंट मेक नोट्स, राइट यू नो राइटिंग 1 or 2 words वाइल वॉचिंग द वीडियो, लाइक वट एवर पॉइंट्स आर कवर्ड। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जब जैसे मैं बनाता हूँ, आप देखो ये कास्टिंग है, तो हमने क्या करा है, लाइक डिफिनीशन ऑफ कास्टिंग मैंने जस्ट 3 वर्ड में लिख दिया, डिफिनीशन ऑफ कास्टिंग, ठीक है। तो अब डिफिनीशन ऑफ कास्टिंग हम जिस समय, ये मैंने जस्ट लिखा है, वीडियो देख रहा हूँ, कोई वीडियो में जो बताया डिफिनीशन ऑफ कास्टिंग, तो हम क्या करेंगे डिफिनीशन ऑफ कास्टिंग लिख करके आगे बढ़ेंगे। ये एक्चुअली आप बुक रीडिंग के समय में भी यूज कर सकते हो, जब आप बुक रीडिंग कर रहे हो, यू नीड नॉट टू यू नो आप पूरा छापना नहीं है बैठ करके कि आप नोट्स बनाए, नहीं ऐसा नहीं होता, आप बुक पढ़ रहे हो उसी समय ऐसा लिखना है डिफिनीशन ऑफ कास्टिंग, उसमें 1-2 पॉइंट्स लिखना है कि कुछ जो की वर्ड्स होते हैं उसको लिख देना है, मोल्ड, मोल्ड कैविटी, पोरिंग, ये सब वर्ड्स हो गए। चलो फिर उसके बाद बताया एडवांटेजेस ऑफ कास्टिंग, अब एडवांटेजेस ऑफ कास्टिंग में कौन कौन सा एडवांटेज बताया, तो बताया एनी इंट्रिकेट शेप कैन बी कास्टेड, मतलब किसी भी तरह का शेप जो है कास्ट किया जा सकता है, एनी मटेरियल कैन बी कास्टेड, तो मैंने सिर्फ क्या लिखा है इंट्रिकेट शेप, एनी हटा सकते हैं, मटेरियल एनी सॉरी एनी मटेरियल लिखना है, एनी मटेरियल मतलब कोई भी मटेरियल आप कास्ट कर सकते हैं, अगर जो मेल्ट होता है वो कास्ट हो सकता है, बस ये। फिर है कि कास्टिंग का क्या और है, वेरी सिंपल एंड इनएक्सपेंसिव टूल्स, तो आप यहाँ पे सिर्फ टूल्स लिखोगे तो आपको याद रहना चाहिए, 10 मिनट का तो 10 मिनट पहले देखा है तो उसको आप बता सकते हो कि क्या हो सकता है ना। तो ये आपको जब
आप वीडियो देख रहे हो तो 10 मिनट के बाद ये रिकॉल करके लिखना है. यू हैव टू टाइप और यू कैन राइट ऑन ए कॉपी कि टूल्स में क्या था. तो मतलब वेरी इनएक्सपेंसिव टूल, बहुत ही सिंपल टूल्स का यूज किया जाता है कास्टिंग. तो इस तरह से आपको आगे बढ़ना है, ठीक है. तो इस तरह से मैंने ये पूरा कास्टिंग का जो है ना, ये दो दो तीन तीन वर्ड करके मैंने ये सब तो बड़ा मैंने लिखा है, बट नो प्रॉब्लम. व्हाट यू नो, वन और टू वर्ड्स इज सफिशियंट फॉर राइटिंग पर्पस. अब आपको यहाँ पे हाईलाइट कर देना है. लेट सपोज दिस इज द कॉमनली यूज्ड पैटर्न मटेरियल, तो ये हाईलाइट कर देना है, आइदर बोल्ड कर देना है ये टॉपिक. उसके बाद तो ये आप आइदर यू कैन डू ऑन डायरेक्टली ऑनलाइन और यू कैन राइट ऑन अ कॉपी और वहाँ पे पेन का यूज करना है. तो ये टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, ये टॉपिक लिखा, उसके बाद कौन कौन सा, तो दो दो तीन तीन वर्ड करते जाना है. तो इससे क्या होगा, आप वीडियो तो फास्ट देख रहे हो, उसके साथ साथ आपका नोट्स भी बनते जा रहा है. और वीडियो जैसे ही 10 मिनट ओवर होगा उसके बाद वो सारा नोट्स आपको रिकॉल करना है कि क्या मुझे याद आ रहा है कि नहीं, मैं जो 10 मिनट में देखा वो याद आ रहा है कि नहीं, और उसको लिखना है. अब प्रॉब्लम क्या है कि अब आप लिखोगे क्या, हाउ मेनी ऑफ यू विल राइट, क्या लगता है, 10 मिनट का वीडियो देखने के बाद कितने लोग आप लिखना चाहते हो? कोई सुन रहे हैं? एनीवन? या चलो सौविक बोला या यू कैन राइट, तो ओके लिख लेंगे. तो आप लिखेंगे. अच्छा कितना देर तक लिखेंगे? 10 मिनट का वीडियो अगर आप रिकॉल करना चालू किए एंड यू स्टार्टेड राइटिंग, इट विल टेक 10 मोर मिनट्स. तो हम एक और सजेशन बता रहे हैं. व्हाट यू कैन डू इज यू कैन, यू हैव मोबाइल फोन, सो व्हाट यू कैन डू इज यू सी द टॉपिक्स एंड यू स्टार्ट स्पीकिंग. मतलब डिफिनेशन ऑफ कास्टिंग, तो जो लैंग्वेज में आता है यू जस्ट रिकॉर्ड इट. ओके, आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो उसको, 10 मिनट का जो भी आपने पढ़ा है वो आप खुद बोल करके उसको रिकॉर्ड कर लो, ऐसा कर सकते हो. या फिर एक पोटर, पोटर करके एक ऐप आता है, या वॉइस मीटिंग नोट्स, ये ओटर करके एक ऐप है मोबाइल का, OTTER. आप प्ले स्टोर में जा करके आप सर्च कर सकते हो. तो ये ऑटर क्या करता है कि आप जो भी लिखते हो ये ट्रांसक्राइब कर देता है, मतलब सॉरी जो भी आप बोलते हो उसको ट्रांसक्राइब कर देता है. तो मैंने ये सारे नोट्स जो है वो ट्रांसक्रिप्शन से बनाए हैं. ये मैंने एक्चुअली ये तो मेरे पास आईपैड है, तो मैं डायरेक्टली गूगल ये गूगल डॉक में ही मैं ट्रांसक्राइब कर लेता हूँ. लेकिन आप मोबाइल में ओटर का यूज़ कर सकते हैं, या फिर जनरली आप मैसेज लिखते हैं तो मैसेज के पास एक वॉइस ये रहता है, वॉइस टाइपिंग, तो वो भी यूज कर सकते हैं. तो एक्चुअली एनी वे यू कैन डू, आइदर यू कैन जस्ट रिकॉर्ड द वॉइस, यू कैन कीप इट फॉर फर्दर रेफरेंस, और जस्ट लीव इट. बिकॉज देखो होता क्या है ना, ये जो कर्व है आप जब देखोगे फॉरगेटिंग कर्व, मतलब जनरली जो दिमाग का ये होता है कि आप कोई कोई भी चीज़ को 19 मिनट के बाद भूलना चालू कर देते हैं, 20 से 20 मिनट के बाद. तो क्या करना, उससे पहले हमने रिवाइज कर लिया फिर से. एक्चुअली रिवाइज किया क्या, इस तरह से आई हैव रिकॉल्ड, मतलब पॉइंट्स देखा और उस पर मैंने रिकॉलिंग किया. तो सिर्फ वो पॉइंट्स रिकॉल करने से अब क्या है, वो आपको दिन भर याद रहेंगे नेक्स्ट, मतलब अब हम आपको नेक्स्ट डे ही रिवाइज करने की जरूरत. तो यू आर नॉट गोइंग टू फॉरगेट. तो ये एक तरीका है, मतलब आप 10-10 मिनट का वीडियो देखो, उसके बाद उसको नोट्स बनाओ. आपको जो मेथड आसान लगता है यू गो फॉर इट, देयर इज नथिंग स्पेसिफिक, मैं जस्ट सजेशन दे रहा हूँ, ठीक है. तो ये करना है. ओके, यहाँ पे मैंने बताया कि फ्रेम क्वेश्चंस यूजिंग दोज पॉइंट्स इन गूगल सीट, और यू कैन गो फॉर एनी योर नोटबुक ऑल्सो. देन कलर द
आंसर कॉलम विथ वाइट। हाँ गूगल सीट में जाना है एक्चुअली, जैसे मैं था गया यहाँ पे गूगल सीट, यहाँ पे गूगल सीट है। लेट सपोज आपका ये क्वेश्चन है इधर, और यहाँ पे आप कोई मान ली कौन कोई बल जो है पॉइंट आपने आप भूल गए, या फिर लगता है कि नहीं ये बार बार मुझे रिवाइज करना पड़ेगा, तो क्या करना है इस कॉलम को आपको वाइट कर देना है, इसका जो भी लिखा हुआ है उसको वाइट, ताकि ये जो लिखा हुआ है ना यहाँ पे जाइए और आप वाइट कर लो। अब यहाँ पे आंसर्स आपको दिखेंगे नहीं, तो जब भी आपको जरूरत, लेट सपोज आई फॉरगॉट पोरिंग टाइम फार्मूला, ठीक है, तो पोरिंग टाइम फार्मूला आप भूल गए क्या होता था या क्या टर्म्स था, तो अब आपको यहाँ पे जाना है ब्लैक करना है तब ये विजिबल होगा, अदरवाइज वो वाइट रहे। तो आप क्या कर सकते हो कि जब आप रिवीजन करोगे तो यू नीड नॉट टू सी द नोट्स। होता क्या है जनरली हम रिकॉल नहीं करते, रिवीजन करते समय हम जस्ट डायरेक्टली नोट्स को देखते हैं, नोट्स है हमारा सामने रखा हुआ, पढ़ते जा रहे हैं बोरिंग जैसा, मतलब हो गया सब याद है, ऐसा नहीं होता। आपके पास क्वेश्चंस है, और ऐसा मैं करने वाला हूँ, मैं जो भी पढ़ाऊंगा उसके बाद मैं क्वेश्चंस दूंगा, ठीक है, और सारे पॉइंट्स उसमें रहेंगे, जैसे मैंने दिखाया यहाँ पे मेटल कास्टिंग, ये सारे क्वेश्चन फॉर्म में रहेंगे। आपको क्या करना है, यही असाइनमेंट होगा आपका उस दिन का, जैसे ही क्लास खत्म होगा या वीडियो में दूंगा, वीडियो देखने के बाद वो सारे क्वेश्चंस आपको आंसर्स करने हैं, ठीक है, आंसर करके आपको सेंड करने हैं, तो तभी आप मतलब आई विल अंडरस्टैंड दैट यू आर गोइंग थ्रू दिस, अदरवाइज दैट मीन्स यू हैव नॉट गॉट एनीथिंग। तो ये मैं करने वाला हूँ, लेकिन आप अपने लेवल पे भी ऐसा कर सकते हैं, आइदर यू कैन यूज योर मैनुअल नोटबुक और यू कैन गो फॉर गूगल सीट। गूगल सीट में यह फायदा है कि गूगल सीट को आप कहीं भी कैरी कर सकते हो, मोबाइल में भी आप गूगल सीट रख सकते हो, सीट करके जो आता है ऐप वो आप रख सकते हो। ज्यादा समय हो गया, सॉरी मैं फिनिश कर रहा हूँ। अच्छा किसी को अगर बोरिंग लग रहा है तो आप अभी मतलब जा सकते हैं, अगर कुछ और काम है तो मैं कल से मैं वीडियो डाल दूंगा, तो इट विल बी लाइक यू नो नॉट लाइव, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं, आर यू एबल टू गेट व्हाट आई एम टॉकिंग, सब लोग जस्ट टाइप यस यस। बोरिंग तो नहीं लग रहा है कि बक बक कर रहा है बहुत देर से? नहीं सर। ठीक है, अब थोड़ा सा मैं इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट जो कि टॉपिक लास्ट टॉपिक है उस पे हम आते हैं। तो इफेक्टिव टाइम आज अभी क्या है, कॉलेज क्लासेस चल रही है, मतलब क्लासेस ऑनलाइन चल रहे हैं, तो बहुत कुछ हौचपौच हो गया है, मतलब सही से हमारा टाइम आई एम नॉट एबल टू मैनेज। तो इस केसेस में मैं तो ज़्यादा कुछ टाइम मैनेजमेंट पर ज़्यादा कुछ बोलने वाला नहीं हूँ, आप लोग ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब पे देख रहे होंगे भी टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, ये करना है वो करना है। तो मैं जस्ट कुछ पॉइंट्स जो मैं चाहता हूँ कि आई वॉन्ट टू कीप फॉरवर्ड, इस फर्स्ट इज गेटिंग अप टाइम, फिक्स योर गेटिंग अप टाइम। उससे क्या होगा कि आप यू कैन शेड्यूल योर होल डे, फिक्स योर स्लीपिंग टाइम, उसके लिए स्लीपिंग टाइम फिक्स करना होगा। अगर आप लेट सोओगे तो लेट उठोगे, अगर आप जल्दी सोओगे तो जल्दी उठोगे। तो आप पहले फिक्स कर लो कि मैं 5 बजे उठूंगा, 6 बजे उठूंगा, 7 बजे उठूंगा, उसके अनुसार से रात में सोना है, ठीक है, उसके अनुसार से होल डेज विल बी शेड्यूल्ड। अगर आप लेट उठते हो तो प्रॉब्लम होगा क्या कि आपका पूरे वो दिन का शेड्यूल गड़बड़ाया। तो ये फिर मैं एक मेक ए हैबिट ट्रैकर एंड पेस्ट इट इन फ्रंट ऑफ योर वॉल। अब क्या करना है कि पूरे दिन में आप क्या करना चाहते हो, मतलब कौन कौन सा एक्टिविटीज करना चाहते हो डेली, कौन कौन सा एक्टिविटी, मतलब लेट सपोज जैसे आप लोग का कॉलेज होता था 10 बजे से लेकर के शाम के 5 बजे तक, सो व्हाई डोंट यू कीप 10 to 5 एज योर स्टडी टाइम, कि दिस विल बी माय स्टडी टाइम, मैं इस समय सिर्फ और सिर्फ मेरा ये कॉलेज टाइम ही आप समझ करके चलो कि मैं कॉलेज में हूँ। यू सीट ऑन द टेबल चेयर एंड ऑल एवरीथिंग फ्रॉम 10 to 5 इट्स योर टाइम, मतलब उस समय पढ़ाई ही करना है बेसिकली। ऑब्वियसली आप लंच करोगे, थोड़ा रेस्ट करोगे, दैट इज अनदर थिंग,
बट फ्रॉम 10 to 5 दैट इज योर स्टडी टाइम. तो ऐसा आपको फिक्स करना होगा एक समय. बहुत लोग आप लोग नाइट टू स्टडी भी करते हो, तो आई कैन नॉट टेल एनीथिंग अबाउट नाइट टू स्टडी बिकॉज आई डोंट डू दैट वन. आई स्लीप अर्ली एंड गेट अप अर्ली, सो आई डोंट हैव एनी आइडिया. तो आप वो कर सकते हो, आप रात को ही, रात में ही बना सकते हो ऐसा कि हाँ दिस इज माई स्टडी. तो मैं जैसे दिन का टाइम आप फिक्स करते हैं कि 10 बजे के बाद मैं जो है आई विल बी लाइक यू नो, जैसे मैं कॉलेज जाता हूँ तो ड्रेसअप पैंट शर्ट एंड ऑल एवरीथिंग. तो उससे क्या होता है कि एक इन्वायरमेंट बन जाता है, टेबल चेयर बुक्स एंड ऑल एवरीथिंग. तो ये एक इन्वायरमेंट बन गया. अब 10 से 5 आपको पता है कि मेरा, तो माइंड को पता होना चाहिए कि 10 से 5 मेरा स्टडी टाइम. तो हैबिट ट्रैकर में क्या होता है एक्चुअली, मैं थोड़ा सा शेयर करना चाहता हूँ. यहाँ पे हैबिट ट्रैकर सर्च मैंने एक बनाया था. हाँ, मंथली हैबिट ट्रैकर. तो हमने क्या करा है, ये दिख रहा है सबको, दिख रहा है मंथ मैंने लिखा है, मंथली बनाया है. तो मंथली में मतलब मंथ है, यहाँ पे लिख लेंगे ठीक है. एक्चुअली इसको प्रिंट करा लेना है, मैं शेयर कर सकता हूँ अगर चाहिए. यहाँ पे मंथ लिख लेना है. अब यहाँ पे एक्टिविटीज लिखेंगे ठीक है, यहाँ पे एक्टिविटीज लिखेंगे. ये डेट एक्चुअली जरूरी नहीं है, एक्टिविटीज लिखेंगे. एक्टिविटी नंबर 1 इज गेटिंग अप एट 7 o'clock और 5 o'clock, वॉट एवर, गेटिंग अप एट 5 o'clock. अब किस किस दिन, पहला तारीख से लेकर के फर्स्ट डेट से लेकर के 31st डेट तक आप किस किस दिन 5 बजे उठे, तो वो आपको टिक मार्क करना है ठीक है. अगर आप उठे हैं तो टिक मार्क, अगर आप नहीं उठ पाए, यू कुड नॉट मेक इट, देन क्रॉस एंड पेस्ट इट इन फ्रंट ऑफ यू, पेस्ट वेयर यू स्टडी और वेयर यू मोस्ट ऑफ द टाइम यू स्पेंड, पेस्ट इज देयर. और सबको दिखना चाहिए, मतलब आपके घर वाले देखेंगे अच्छा क्या है एक्चुअली, क्या चिपका है. तो ऐसा क्या होगा ना, सब जगह क्रॉस क्रॉस है, तो आपको ही बुरा लगेगा कि अरे मैं मतलब सब जगह क्रॉस है. तो आप जितना बजे भी कंफर्टेबल हो, यू कैन गेट अप दैट टाइम और यू कैन मार्क टिक बस. लेकिन आपको फिक्स करना है, मैं 7 बजे उठूंगा तो 7 बजे उठूंगा बस ऐसा. तो यू हैव टू फिक्स इट, ऐसा नहीं कि आज 7 बजे कल 8 बजे परसों 9 बजे, इट्स नॉट लाइक. फिर उसके बाद है आपका कि स्टडी टाइम, सो राइट डाउन स्टडी टाइम फ्रॉम 10 to 15 वाट एवर. तो यू आर सिटिंग फॉर दैट टाइम ठीक है. इस तरह से आपको एक्टिविटीज, इसको कहते हैं हैबिट ट्रैकर. आपका जो हैबिट है डेली, डे टू डे हैबिट्स, उसको ट्रैक करना है आप कितना फॉलो कर पा रहे. एक्चुअली इससे क्या होगा, आपके सामने रहेगा तो आपको देख करके ये आएगा कि अरे मैं 5 दिन से मतलब मैं सुबह उठा ही नहीं, तो अच्छा नहीं लगेगा खुद की. पूरे मंथ में मैं मुश्किल से 2 दिन ही उठा, आई कुड मेक इट 5 o'clock. तो ये होता है, अपने आप से लगेगा कि नहीं दिस इज, दैट इज कॉल्ड सेल्फ मोटिवेशन. तो ये चीज आप हैबिट ट्रैकर का यूज कर सकते हो, आप सामने चिपका सकते हो, आपके घर वाले देखेंगे ठीक है. अब है पुट इट इन सच अ वे दैट एवरीवन एट योर होम कैन सी इट. राइट वॉट यू वॉन्ट टू डू डेली एट वॉट टाइम, ये आपको वहाँ पे लिख देना है कि कितना बजे आप कौन सा काम करना चाहते हैं ठीक है. फिर रेड मार्क और क्रॉस मार्क इफ यू हैवन डन इट, ग्रीन मार्क और चेक मार्क इफ यू हैव डन इट ठीक है. वहाँ पे उसके सामने चेक मार्क करना है या फिर क्रॉस मार्क करना है. हैव एन अकाउंटेबिलिटी पार्टनर या सो नाउ आप लोग थोड़ा दूर दूर पे हो तो इसलिए आप अभी के टाइम में अकाउंटेबिलिटी पार्टनर आप बना सकते हो. एक किसी एक को कर सकते हो या एक या दो या तीन या ऐसा भी हो सकता है, 4 का ग्रुप बना सकते हो. एंड शेयर योर डेली रिपोर्ट्स, लाइक आप लोग एक फिक्स टाइम रख सकते हो कि हाँ हम लोग इस समय पढ़ाई करेंगे, हम लोग इस समय पढ़ते हैं. तो आपको क्या करना है उस समय, बोथ विल सिट डाउन एंड स्टडी एंड यू शुड हैव अ टारगेट कि अभी 3 घंटे हम लोग पढ़ाई करने वाले हैं. लेट्स सपोज 9 to 12 अगर आप लोग रात में पढ़ते हो तो 10 से 12 या 1, तो आप अगर दिन वाले हो तो ठीक है 10 से 1 दिन का. तो अगर आपने फिक्स करा है कि 10 से 1 हम लोग पढ़ने वाले हैं और क्या पढ़ने वाले हैं और कितना पढ़ने वाले हैं, तो वो फिक्स कर सकते हैं.
तो इस तरह से क्या होगा, उस समय आप एक दूसरे को बोल दोगे कि नो मोबाइल फोन ड्यूरिंग दैट टाइम, ठीक है, एंड यू विल बी चेकिंग ऑल्सो कि योर अकाउंटेबिलिटी पार्टनर इज डूइंग इट और नॉट, अगर सो गया क्या वो, तो दैट इज वॉट एक्चुअली यू नो केयर फ्रेंड्स, दैट दैट्स वॉट एक्चुअली वी कैन डू, वी कैन हेल्प इच अदर इन दैट वे. तो ये अच्छा मेथड है. हाँ, अकाउंटेबिलिटी पार्टनर ऐसा नहीं कह रहे यार तुम भी सो मैं भी सोता हूँ, तो ये नहीं चलेगा. अगर आपने कुछ ये किया है, आपने ये हैबिट ट्रैकर में आपने लिखा है कि इतना से इतना तक मैं पढ़ाई करने वाला हूँ, तो मेक इट, ठीक है, मेक इट दैट एज ए फिक्स्ड कि मैं ये करने वाला हूँ. आप ज्यादा टफ मत बनाओ, है ना, आप बनाओ 6 घंटे ही पढ़ाई करो दिन भर में, ज्यादा नहीं है, 6 घंटे ही पढ़ाई करो, बट मेक इट फिक्स्ड. मैं ऐसा नहीं कि 12 घंटे का शेड्यूल बना लिया पढ़ाई का और कर नहीं पा रहे हैं तो फ्रस्ट्रेट हो रहा है, छोड़ो अब होगा ही नहीं, ऐसा नहीं करना. तो दिस वाज नाउ हाउ टू आस्क क्वेश्चन. तो अभी हमारा जो अगर लाइव क्लासेस होगा तो आप क्वेश्चंस पूछ सकते हो, यू कैन अनम्यूट एंड आस्क, लेकिन जनरली क्या होता है थोड़ा डिस्टरबेंस होता है, तो इफ यू कैन टाइप यू कैन टाइप द क्वेश्चन. बट अगर वीडियो कोर्सेस मतलब वीडियो अगर मैं भेजूंगा तो वहां पे क्वेश्चन कैसे करना, तो टेलीग्राम में मैं एक गूगल फॉर्म शेयर करूंगा, उस गूगल फॉर्म दैट इज ओनली फॉर आस्किंग क्वेश्चंस. सो इन गूगल फॉर्म यू जस्ट गो टाइप योर क्वेश्चन, दैट विल कम टू मी, आई विल सी एंड आई विल आंसर. सेकेंड व्हाट यू कैन डू इज यू कैन इफ इट कैन नॉट बी टाइप देन व्हाट यू विल डू, यू विल राइट ऑन ए पेज, डेरिवेशन है और कुछ है वहां से क्वेश्चन आ रहा है तो आप डेरिवेशन लिख लो पेज पे, और वहां पे उस पेज को आप स्क्रीनशॉट ले लो और व्हाट एवर इट इज फोटो लेकर के आप उसको अपलोड कर लो गूगल फॉर्म में, वो भी वहां पे सेक्शन होगा, ठीक है, एंड आफ्टर दैट यू पोस्ट इट व्हाट एवर क्वेश्चन यू हैव, सो आई विल बी एबल टू आंसर इट. तो मैं कैसे आंसर करूंगा, तो आई विल नॉट बी टाइपिंग ऑल द आंसर्स बिकॉज क्वेश्चन ज्यादा होंगे तो मुझे 22 मैसेज ही भेजना होगा, तो आई विल ट्राई टू आंसर ऑल दोज क्वेश्चन इन इन ऑडियो फॉर्म. सम ऑफ द क्वेश्चन मे बी आई विल कवर इन द क्लास इट सेल्फ, और अगर कुछ क्वेश्चन को मैं टाइप कर सकता हूँ तो मैं टाइप करूँगा. तो ऑल थ्री मेथड्स आई विल बी यूजिंग. ओके चलो ठीक है, अब हम लोग अभी स्टॉप करेंगे, तो हम नेक्स्ट आई विल सी कि मैं रिकॉर्ड कर पाता हूँ कि नहीं, अगर मैं रिकॉर्ड कर लेता हूँ वीडियो तो हम लोग कर रहे हैं मतलब हम रिकॉर्डेड ही आपको सेंड करेंगे. ओके सो थोड़ा सा ज़्यादा लेंदी हो गया, काफ़ी चीज़ें थी कवर करने के लिए, और मैं शेड्यूल अभी तक नहीं बताया है कि क्या कैसे कैसे 10 दिनों में मैं कैसे कवर करने वाला हूँ. मैं एक दो क्लासेस लेने के बाद मैं बता दूंगा कि हाउ इट इज़ गोइंग टू कवर, बिकॉज 10 दिन में होगा या नहीं होगा और कितने देर का क्लासेस होगा, मे बी हाफ एन आवर या 20 मिनट्स और 10 मिनट्स, कितने देर का क्लासेस मैं लूँगा. तो बस अगर मैं ये शेयर कर दूंगा, मैं आपको PPT शेयर कर दूंगा, मैं मंथली ट्रैकर हैबिट ट्रैकर में शेयर कर दूंगा, और तो कुछ खास रहे नहीं, तो ये सब मैं शेयर कर सकता हूँ अगर आपको चाहिए, ठीक है. ओके सो वी विल स्टॉप हियर, जी सर, गो एंड एम्प्टी योर थैंक टंकी. यू सर. कौन था, नीरज प्रभास, ठीक है, चलो कोई क्वेश्चन होगा तो यू कैन पर्सनली मैसेज ऑन व्हाट्सएप और टेलीग्राम एनीवेयर, आई विल ट्राई टू आंसर, ठीक है, ओके बाय. ओके सर.